हाथों में अलम थामे वो आता है अज़ादार। हाँ मजलिस मातम में ही रहता है अज़ादार। माँ बाप हुसैनी हो तो बनता है अज़ादार। मौला ये तुम्हारा है अज़ादार। सिलसिला सिलसिला ये अज़ा का सिलसिला, राबता राबता करबला से राबता, गूंज रहा है बस एक नाम, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम।